Now coming to the chapter number 6, the land of dense forest, the Democratic Republic of Congo. So the Democratic Republic of Congo is a place in Africa which is an equatorial region. You see in this globe you will find DRC, that is Democratic Republic of Congo, here, where near the equator. Near the equator we see DRC, Democratic Republic of Congo, which has the dense forest. Why? Because of the hot, humid and wet climate. Now DRC is a dense forest. Why? Because of the hot, humid and wet climate. And why it is hot, humid and wet climate? As we all know that the places which receives the direct rays of the sun are the equatorial places. And as we move away from the equator, we feel cool because of the slanting rays. And as we are nearer to the equator, we will feel more heatness because of the direct rays of the sun. Okay. So DRC, which is located here. Here it's DRC. This is an equatorial region. Now, as we see that the equatorial region receives the direct rays of the sun, the rays are concentrated to a small area, and that's why it is very hot, because the rays are concentrated in the small area, and that's why it becomes very hot, and therefore the temperature is very high. And so because of the high temperature, till evening this equatorial region used to rain. Till evening this equatorial region used to rain. So what we see that till afternoon it is very hot and till evening it used to rain. So which kind of climate? It is hot and wet climate. So hot and wet means humid climate. Okay. So now this kind of climate is called hot, humid and wet climate. And hot, humid and wet climate areas has dense forest. Okay. So the reasons which are having hot, humid and wet climate are the area of dense forest. Therefore what we see, the land of dense forest, the Democratic Republic of Congo. Okay. So hum kya dekhte hain? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, जो कि अफ्रीका का इक्वेटोरियल रीजन है. इक्वेटोरियल रीजन है ना अफ्रीका का, ये देखिए इक्वेटर है और बीचों बीच में ये आपका डीआरसी है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, जो कि डायरेक्ट रेस को रिसीव करता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है. और दोपहर तक टेम्परेचर इतना ज़्यादा रिसीव करता है कि शाम तक यहाँ बरसात हो जाती है. तो क्लाइमेट कैसी हुई यहाँ की? क्लाइमेट हुई हॉट और वेट. और हॉट और वेट है तो ह्यूमिड होना लाजमी है. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इक्वेटोरियल रीजन के पास जो क्लाइमेट कैसा है, हॉट, ह्यूमिड एंड वेट क्लाइमेट. ठीक है. तो ये है आपका इंट्रोडक्शन द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो. एंड बिकॉज ऑफ हॉट, ह्यूमिड एंड वेट क्लाइमेट, ऑटोमेटिकली जो वो एरिया जहाँ पे हॉट, ह्यूमिड और वेट क्लाइमेट होती हैं, वहाँ डेंस फॉरेस्ट होते हैं. तो आज हम पढ़ेंगे, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, द लैंड ऑफ डेंस फॉरेस्ट. नाउ कमिंग टू द टॉपिक ट्रांसपोर्ट. द कंट्रीज ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इज नॉट वेल डेवलप्ड. अ गुड नेटवर्क ऑफ रोड्स एंड रेलवेज डज नॉट एक्सिस्ट ड्यू टू द डेंस फॉरेस्ट. So what we see, that due to the dense forest, roads and railways does not exist. तो घने जंगलों की वजह से roads और railways बहुत कम है, उनका networking अच्छा नहीं है. यानी कहीं पर छोटे छोटे roads बन गए तो लोग कैसे travel करते हैं? Rivers are used as a means of water transport. तो रास्ते कहाँ से बन रहे हैं? Rivers से. लोग boat से, शिप से एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं. दूसरा फेमस और पॉपुलर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है
डीआरसी का, वो है एयर ट्रांसपोर्ट। तो जंगलों के बीच में रोड बनाना, रेलवेज बनाना आसान नहीं है, इसलिए लैंड ट्रांसपोर्ट अच्छा नहीं है। वहीं पे हम देखते हैं कि वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट बहुत पॉपुलर है। ठीक है, कहाँ पे? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। नाउ इकोनॉमी, एग्रीकल्चर एंड माइनिंग आर चीफ ऑक्यूपेशन इन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो दो तरह के ऑक्यूपेशन सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, चीफ है, वो है एग्रीकल्चर और माइनिंग। सो द सॉइल इज गुड, सो देयर इज गुड एग्रीकल्चर, वेयर इज माइनिंग, खुदाई। किस तरह की खुदाई? टू एक्सट्रैक्ट द मेटल्स फ्रॉम द लैंड, टू एक्सट्रैक्ट द मिनरल्स फ्रॉम द लैंड। सो विच काइंड ऑफ मिनरल्स और मेटल्स आर मोस्ट पॉपुलर इन DRC, Democratic Republic Congo, that is copper, diamond, gold, silver, zinc, cobalt, manganese, tin, iron ore and coal. तो ये सब DRC के popular mineral resources हैं। But the country exports its mineral to the other countries. लेकिन कंट्री क्या करती है? उन्हें एक्सपोर्ट करती है। क्यों करती है? क्योंकि वहाँ पे इंडस्ट्रीज डेवलप्ड नहीं है। क्यों नहीं डेवलप्ड है? क्योंकि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड्स बनाना आसान नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम अच्छा नहीं है, इसलिए इंडस्ट्रीज अच्छे से डेवलप नहीं हुई है। तो अब आते हैं कैश क्रॉप और फूड क्रॉप में। कैश क्रॉप क्या होता है? कैश क्रॉप वो होता है उस क्रॉप को जिसे मार्केट में बेचा जाता है और पैसा कमाया जाता है। सो सच काइंड ऑफ क्रॉप्स आर कॉल्ड कैश क्रॉप्स। तो लोग क्या करते हैं, ऐसे क्रॉपिंग भी करते हैं जिससे वो पैसा कमा सके, जैसे कॉफ़ी है, पाल्म ऑयल, रबर, कॉटन, शुगर, टी एंड कोको। वहीं पे फूड क्रॉप क्या है, जिसको अक्सर जिसको एज ए स्टेपल फूड, जो कि उनका खाने का खाने वाली पदार्थ जिससे वो बनाते हैं, वो है कसावा, मेज, ग्राउंडनट एंड राइस। सो द फूड क्रॉप्स ऑफ कसावा, मेज, ग्राउंडनट एंड राइस। नाउ लाइफ ऑफ द पीपल। The Democratic Republic of Congo is thinly populated. Most of the people live in rural areas. So what we see that in Democratic Republic of Congo, people are very less and mostly the people live in villages, not in the cities or the town, because cities and town are very less developed. So people live in villages. They live in mud houses, in kacha houses, okay, which is made up of mud, sticks and thatched roofs. The roofs which are made by the bamboos or by the leaves is called thatched roofs. तो ये कच्चे घरों में रहते हैं जो कि मिट्टी से, स्टिक से, लकड़ियों से, बांस से बने हुए होते हैं, और इनकी जो छतें हैं ये भी बांस और पत्तियों से बनी हुई होती है। द बेंटूस मेक अप द मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन। तो बेंटूस यहाँ की लोकल लैंग्वेज है और मोस्टली जो पॉपुलेशन है वो बेंटूस ही बोलती है। ठीक है, अब आते हैं यहाँ के इनहैबिटेंट्स। तो पिग्मीज वर द ओरिजिनल इनहैबिटेंट्स ऑफ द कंट्री। तो यहाँ के जो रियल लोग हैं उनको पिग्मीज कहा जाता है, उस जाति को पिग्मीज कहा जाता है जो कि यहाँ के मेन ओरिजिनल लोकल पीपल हैं। अब ये लोग भी दिनों दिन कम होते जा रहे हैं और नॉर्थ ईस्टर्न जो प्लेस है मोस्टली ये माउंटेनरी एरिया है, ये लोग इस तरफ मूव कर गए हैं। ये जंगली और माउंटेनरी एरिया है और यहाँ रिवर कॉन्गो भी फ्लो करती है।
तो इस तरफ ये लोग मोस्टली मूव कर चुके हैं एंड दे यूज साइन लैंग्वेजेस एंड लीड अ नोमैडिक लाइफ. तो नोमैडिक लाइफ क्या होती है? वो लाइफ जहाँ पर व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है, सेटल नहीं रहता. अगर उसके साथ एनिमल्स हैं तो वो एनिमल्स को भी लेकर एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है. इनकी जो लैंग्वेजेस होती है वो साइन लैंग्वेज होती है, इशारों में ये बात करते हैं. और किस तरह के फूड है इनका? इनका फूड है जैसे हनी, बनाना, राइस, पाउडर रूट्स ऑफ कसावा. तो इस तरह के इनके फूड आइटम्स हैं और ये बहुत ही कम अपने खाने को कुक करते हैं. मोस्टली ये लोग वो फूड लेते हैं जो जंगलों से आसानी से मिल जाते हैं. खेती में ये लोग राइस वाली खेती करते हैं और वो भी वही लोग करते हैं जो कि एक जगह सेटल हो जाते हैं. दो मोस्ट फूड आइटम हैं वो है राइस एंड कसावा, और वही लोग करते हैं जो कि एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं करते. और जो मूव करते हैं वो फूड आइटम्स गैदर करते हैं या फिर हंटिंग करते हैं. तो ये हंटिंग और गैदरिंग से अपना फूड आइटम्स तैयार करते हैं और उसे खाते हैं. तो हम देखते हैं पिग्मीज लोग बहुत ही कम खाना पकाते हैं और ये लोग जंगलों से ही अपना फूड आइटम्स निकालते हैं. देन द ऑफिशियल्स ऑफ द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो इज फ्रेंच. तो जो लोग शहरों में रहते हैं, पढ़े लिखे हैं, वे फ्रेंच लैंग्वेज का यूज़ करते हैं. ओके, नाउ द कैपिटल ऑफ DRC इज किंगशासा एंड द मिनरल सिटी इज लुम्बाश एंड द पोर्ट सिटी इज मतादी एंड कनंगा. पोर्ट सिटी, यू नो व्हाट इज पोर्ट? पोर्ट मीन्स अ प्लेस वेयर द शिप इज लोडेड एंड अनलोडेड, यानी कि वो शहर जहाँ पे शिप्स के द्वारा सामान को या पैसेंजर्स को एक जगह से दूसरी जगह लाया और ले जाया जाता है, तो उसे हम पोर्ट सिटी कहते हैं. तो फेमस पोर्ट सिटी है मतादी और कनंगा. सो दिस वॉज योर चैप्टर द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, द डेंस फॉरेस्ट, द लैंड ऑफ डेंस फॉरेस्ट.